अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं मोहम्मद नसीम और आप देख रहे हैं ब्यूटीफुल बर्ड्स लवर। उम्मीद करता हूं आप और आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो का टॉपिक हमारा लव बर्ड्स और कॉकटेल्स की फीड के बारे में होगा। जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है कि गर्मियां आ चुकी हैं, इसमें हम सब अपने बर्ड्स की बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो की तरफ जाने से पहले जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियो आप लोगों तक आसानी से पहुंच सके। तो फ्रेंड्स, चलते हैं वीडियो की जानिब। और लव बर्ड्स और कॉकटेल्स की गर्मियों की फीड तैयार करने के लिए आपको चाहिए 1 पाव गंदम का दलिया, 1 पाव मकई का दलिया, 1 पाव चरी, 1 पाव भंग का बीज, 1 पाव मूंजी, 1 पाव खुरतम, आधा किलो जई, आधा किलो सूरजमुखी, 2 किलो चीना, 2 किलो कनेरी और 5 किलो बाजरा। तो दोस्तों, ये तकरीबन 11.5 किलो से 12 किलो के दरमियान बनता है। और अगर आपको खुराक की कम मिकदार मतलूब हो तो इनकी मिकदार को आधा करके भी सीड तैयार हो सकती है। हमेशा याद रखें कि बर्ड्स को अच्छी फीड देने से इनकी कुव्वत मदाफ़त बढ़ती है और ये अच्छी ब्रीड करते हैं। गर्मियों में अपने बर्ड्स का पानी डेली बेसिस पर चेंज किया करें और इनको सीड भी हर दूसरे दिन डाला करें। फीड थोड़ी मिकदार में डालें ताकि ये अच्छे तरीके से खा सकें और इससे दाना भी ज़ाया कम होता है। इनके साथ साथ धनिया, पुदीना और फ्रूट भी डाल सकते हैं। इस तरह इस वीडियो का इख्तिताम होता है। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स करना ना भूलिएगा और साथ ही मेरे यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।